एक छोटी सी गली में एक प्यारी सी बकरी रहती थी। उसकी एक छोटी सी दुकान थी जहाँ वो फल, सब्जी और खिलौने बेचती थी। बकरी दुकान पर अकेली बैठी है, कोई ग्राहक नहीं आता। हर रोज दुकान सजाती थी, उम्मीदों के साथ बैठती थी, लेकिन कोई आता ही नहीं था। फिर भी वो हार नहीं मानती थी। अचानक एक तेज ट्रक आता है और उसकी दुकान को कुचल देता है। एक दिन एक तेज ट्रक आया, ना कुछ देखा ना कुछ समझा, सीधा उसकी दुकान को कुचल कर चला गया। बकरी एक कोने में बैठकर चुपचाप रो रही है। बकरी चुप थी, ना कुछ कहा ना कुछ बोला, बस एक कोने में बैठी रही और रोती रही। अगले दिन गांव के बच्चे, जानवर और लोग मिलकर उसकी दुकान फिर से बनाते हैं, लेकिन वो अकेली नहीं थी। बिल्ली, बंदर, बच्चे सब आए और मिलकर उसकी दुकान दोबारा बना दी। बकरी की आंखों में आंसू हैं, लेकिन चेहरा मुस्कुराता है। इस बार उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन दिल में फिर से उम्मीद थी। कभी कभी दुनिया तोड़ देती है, लेकिन प्यार सब कुछ जोड़ देता है। ये क्या दोस्तों, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो, करना ना भूले।